जान। हेलो दगड़ियों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग उत्तर का पुत्र कम्मू पहाड़ी। मेरे व्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। और आज को घुमाने लेके आया मैं बिरती फॉल, क्योंकि ये घर पे बोर हो रहा था तो मैंने सोचा इसको घुमाऊं। और यार, और बहुत लोगों ने बोला था यार कि दोनों की आवाज़ सेम है, बोल के दिखा थोड़ा, बोल तो। वेलकम टू न्यू ब्लॉग। हाँ हाँ, उत्तर का पुत्र बोल। उत्तर का पुत्र कम्मू पहाड़ी कम्मू पहाड़ी। यार मुझे यकीन नहीं हो रहा, मैंने खुद वीडियो देखा, मुझे ऐसा लगा कि दोनों की सेम आवाज़ है यार। सच में मानना पड़ेगा भाई। और शक्ल तो एक जैसी नहीं है, लेकिन आवाज़ कैसी है यकीन नहीं हो रहा भाई, मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा। तो आपको बताता हूँ आगे अपडेट जो भी है, जैसा भी है। तो फिर से बोलेगा, अंदाजा करना यार, बोलना एक बार मेरी आवाज़ में बोलना। तू मेरी आवाज़ में मत बोल, मतलब जैसा तू बोला वैसे ही बोल। क्या बोल? तो एक झटक ये सामने है और ये जा रहा आगे से, क्योंकि ये थक रहा था और इसने जैकेट उतार दिया। और सामने बिरती फॉल है, बड़ा मज़ा आ गया। ये देख ना, यहाँ से हवा आ रही ना, अभी कद्दू आ रही हवा। ये कद्दू। आप आ रही है। रुक जा, आगे जाके मुझे बताना फिर, ठीक है, कैसा लग रहा है करके। मैं हूँ बिरती फॉल में, झरने के किनारे। सपना था मेरा झरने के किनारे नहाएंगे। अभी जाते हैं, साबुन की टिक्की ले ली है। साबुन की टिक्की ले लेगा ना। और साबुन तो नहीं, लेकिन इसको नहलाता हूँ। इसको बहुत गर्मी हो रही है ना, रुक जा, इसको भिगा के लाता हूँ, अच्छा भी गीला करता हूँ इसको। मैं देखता हूँ, चल अभी चल, काफ़ी नज़दीक है तो उसको। तो ये देखो, काफ़ी मज़े में है। कहाँ पे पहुँचा? बिरती फॉल में। देखो यहाँ पे काफ़ी लोग भी आए हैं। हेलो हेलो। तो यार भाई कुछ हो गया, थोड़ा दुख हुआ है कि चढ़ाई काट दिया। कोई बात नहीं मेरे भाई, 2 दिन बचे, फिर 2 दिन बचे भाबर जाने के लिए। उस बार तो टाटा भाई, उस बार 10 साल के बाद आएगा। मुझे पता डरा, भरोसा डरा कि 10 साल के बाद ही आएगा, मुझे लग रहा जहाँ तक है। तो देखते हैं, फोटो लेता हूँ इसको और झरने की जड़ में लेके जाना, इसको भिगाने वाला पूरा। फिर कल जाएंगे मंदिर में हम बकरा खाने। हमेशा भूखड़ रहता है तब भी हम कल घर जाते। आज बकरे के उससे रुके हैं। एक दिन पहले बकरी के चक्कर में रुक गया। कंपनी की छुट्टी मार दी इसने। तो भाई ने कपड़े वपड़े उतार दिए, शायद अब नहाने का प्लानिंग में है, लग रहा है मुझे। भाई मज़ा आ गया इसको तो। हाँ ना, तू तेज चल। लोग भाई, लोग को साइड दे और निकलते हैं सीधा वहाँ पे। भाई यार तुझे मैं इतना बिरती का फॉल नहीं दिखा सकता, मुनसरी दिखा दे पूरा, एक बिरती फॉल ही तो बाकी है। थोड़ा जोर से बोलना, मज़ा आ रहा नहीं? जा अब भीगेगा, इसको पूरा भिगाऊंगा, देखना मैं अब। ये देख, मज़ा आ रहा ना? रात तक रह लेगा इधर, रात तक रह लेगा। और जाऊंगा यहीं। तो देखो बिरती फॉल कहाँ से गिर रहा है, ये देखो, ये टॉप से यहाँ पे टूट रहा है ये। और यहाँ पे देखो इंद्रधनुष लगा है, ये देखो प्यारा सा लगा, मज़ा आ गया। एक फोटो लूँगा इसका मैं यहाँ पे। तो भाई मज़ा आ रहा नहीं आ रहा बता? बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत बेहतरीन जगह है। आओ कभी। कहाँ? ये झारखंड में। कहाँ पे? झारखंड वाला तो नाम मत बिगाड़, बिरती फॉल है वो। बिरती फॉल का पूरा मुँह पूरा थोपड़ा बिक गया इसका। मज़ा आ रहा ना? बहुत ज़्यादा तुझे बोला साबुन की ज़रूरत है। कभी आओ फॉल। हाँ, झारखंड बिरती फॉल में। झारखंड उत्तराखंड को, उत्तराखंड बिरती फॉल में आ जाओ, है ना? कब तक रहोगे टुटुपुलिया में? टुटुपुलिया में कुछ नहीं रखा हुआ, जाओ यहाँ आओ बिरती फॉल में। माच करोगे हमारे साथ? हाँ, माच करोगे? आओ मेरी जान चरने में। तो भाई इसकी कॉमेडी में हो जाएगा भाई। वही वाला अभी आओ मेरी जान बिरती फॉल में, मजे करोगे मेरी जान। देखो मजे में भाई, ये देखो
देखो काफ़ी मज़े में है ये। तो अभी मैं भीग गया, इसको भीगना है, जितना भीगना है भीगने दो। 10 साल में आएगा ये, पता नहीं, कोई भरोसा नहीं इसका। तो इसको मज़े कराता हूँ, फिर हम चलते हैं नीचे घर की तरफ। और आपको शायद मेरी आवाज़ साफ नहीं आ रही होगी। कितना भीगा रहा है? मुझे भी भिगा दिया इसने, अपना तो भीगा मुझे भिगा दिया अपने एंजॉय के चक्कर में। मैं तो काफ़ी बार आ गया इधर, लेकिन क्या करें, इसको दिखाना भी डरा। हाँ लास्ट है, फिर इसके बाद कहाँ से दिखाने वाला इसको, है कि नहीं? कैसा है, मज़ा आया नहीं आया तुझे बिरती फॉल में? मज़ा। हाँ अच्छा, तू तो बोला था कि यार मैं मतलब कि गर्म हो रहा, हाँ अब भीग गया, अब सूख जाएगा धूप से। ऐसा कभी जिंदगी में नहीं देखा है ना? देखा, पहाड़ों की यही बात है, तभी तो बोलता कभी आओ पहाड़ों में मेरी जान। है कि नहीं? बोलते हैं ना, तेरा डायलॉग सीख गया मैं। चल भाई को अभी पेप्सी पिलाते हैं इस टाइम में। दारू की क्यों नहीं? तेरी सेवा 2 दिन है, जब मैं बाबा आऊँगा तो तेरी सेवा होगी, ठीक है? वहाँ भी तू ही करेगा। मैं उम्मीद तो ना हूँ, टूट रहा है ना। जिया जी कहाँ गए? जिया जी, ये हैं जिया जी, देखो कभी ब्लॉग में नहीं आएंगे मेरे ना। हाय तो बोल दो कम से कम। हाँ सीधा भागने की हो रही है। तो हम बीच गधेरे में बैठे हैं अभी, और थोड़ा ठंडा पानी पी के फिर चलते हैं घर की तरफ। मैं वीडियो लंबी ना करके वीडियो को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। आपको लेके आऊँगा अच्छी वीडियो, और मेरे वीडियो से जुड़े रहिए, और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जो नए लोग हैं सब्सक्राइब भी कर ही देना फिर। और बाकी क्या है, आपको मिलता हूँ अगले ब्लॉग पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।